और दूध वाली चाय भी नहीं पीनी। चाय कौन सी पियेंगे? हर्बल टी पियो। इसका होना चाहिए किस किस चीज का? सौंफ, तुलसी, लौंग, इलायची और दालचीनी, और कभी कभार गिलोय। अदरक? अदरक बहुत अच्छी है। दूध नहीं डालना, क्योंकि दूध में कैसीन होता है, कैसीन नाम का प्रोटीन है, और चाय में फ्लेवोनाइड होता है। जब दोनों मिलते हैं तब केमिकल बन जाता है, इसलिए हम चाय पीते नहीं। इनको भी मना करो, मत पिया करें। सब बोलते हैं हम कि दूध वाली चाय जहर है। 2 दिन सिर दुखेगा, उसके बाद नहीं दुखेगा। पीता हूँ दिन में 1 बार या 2 बार। वो बढ़िया है।